देखो, ये है दुनिया की सबसे बड़ी जमीन पर चलने वाली मशीन, जिसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स ने भी इसे धरती की सबसे बड़ी जमीन पर चलने वाली मशीन घोषित किया है। तो आखिर ये मशीन क्या काम करती है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, आज के समय में बैगर 293 को धरती पर चलने वाली सबसे बड़ी मशीन माना जाता है, जिसकी ऊंचाई लगभग 315 फीट है और इसका वजन 14,000 टन से भी ज्यादा है, जिसे 1995 में जर्मनी ने खास खदानों में कोयला और चट्टाने निकालने के लिए बनाया था, जो अपने रोटेटिंग बकेट की मदद से दिन भर में करीब 2 लाख क्यूबिक मीटर मिट्टी हटा सकती है। यही वजह है कि इसे माइनिंग का बादशाह कहा जाता है, क्योंकि ये एक फुटबॉल मैदान जितनी बड़ी जमीन को एक ही